हे, विल यू स्टॉप स्नोरिंग? खर्राटे लेना बंद करो। हाँ, पेट भर के खा लिया। डकार मारना बंद करो। स्टॉप बर्पिंग। इस फूल में से कुछ अजीब सी स्मेल नहीं आ रही। You're sniffing it. जब भी काम करने की बारी आती है, you start humming. तुम गुनगुनाने लगती हो। I hate that slurping sound. मैं कह रही थी कि आज काम। Stop whispering. मुझे नींद आ रही है। और इसे क्या कहते हैं, ये आप मुझे कमेंट्स में लिखकर बताओगे। Thanks for watching.